हेलो फ्रेंड्स, आई एम डॉक्टर मुंसिफ एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। क्विक रिलीफ प्रिस्क्रिप्शन की इस सीरीज में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज का हमारा टॉपिक है स्नीजिंग या छींके आना। तो मैं आज आप लोगों को दो इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन बताऊंगा जिसके बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स हैं स्नीजिंग में। फर्स्ट मेडिसिन है एलियम सीपा, सेकेंड मेडिसिन है सेबाडेल्ला। इस मेडिसिन को आप 30 पोटेंसी में यूज़ कर सकते हैं। 2 से 3 दिन तक लेंगे तो आपकी जो छींक आ रही है वो ठीक हो जाएंगी। ऐसे ही आप अपनी प्रॉब्लम्स भी हमें कमेंट करके बता सकते हैं, उसमें हम वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। अगर आप इस चैनल में पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।